हाय फ्रेंड्स, मैं हूं मोहित और आप देख रहे हैं टेक मोहित। फ्रेंड्स, ये मेरा न्यू ईयर का सबसे पहला वीडियो है पीसी बिल्ड का। तो चलिए शुरू करते हैं। करने वाले हैं जो कि अराउंड हमारा 35,000 के होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हमने पीसी कंपोनेंट्स में लिया है वो है हमारा सीपीयू। और सीपीयू के लिए हमने चूज़ किया है G4560। ये तकरीबन 6,000 रुपये का आता है। इसमें 2 कोर और 4 थ्रेड्स मिलती हैं हमें। और जो हमारा अगला पीसी कंपोनेंट है वो है हमारा 1 TB की वेस्टर्न डिजिटल की हार्ड ड्राइव। ये 7200 आरपीएम पे रोटेट होती है और इसका प्राइस है 3200। अब बात करेंगे हम डाटा रैम की। तो फ्रेंड्स, जो हमने रैम ली है इस पीसी बिल्ड में वो है 8 GB की DDR4। 2400 मेगा हर्ट्ज पर ये क्लॉक्ड है और ये हमें 4400 रुपये की मिल जाती है अमेजोन पर। अब बात करेंगे हम ग्राफिक कार्ड के बारे में, जो कि है जोटैक का जी फोर्स GT 1050 Ti OC एडिशन। ये 4 GB का ग्राफिक कार्ड है जिसकी प्राइस है 12,000 रुपीज़। अब बात करेंगे हम अपने मदरबोर्ड के बारे में। तो मदरबोर्ड में हमने चूज़ किया है MSI का H1110 M Pro VH Plus LGA 1151 मोबो प्राइस। इसका जो प्राइस है वो है 3,000 रुपीज़। और इसके बाद हमने कैबिनेट चूज़ किया है वो है हमारा चिम्सट्रॉनिक्स का X310। ये एक मिड टावर गेमिंग कैबिनेट है। ये ATX केस है। जो इसकी कॉस्टिंग आती है वो आती है हमें 1,700 रुपीज़। ये चिम्सट्रॉनिक्स की तरफ से आता है और इसमें एक साइड विंडो भी हमें मिलती है। अब हम बात करेंगे पावर सप्लाई के बारे में। तो पावर सप्लाई में हमने चूज़ किया है सर्कल का CPH698। ये 400 वाट का PSU है। फ्रेंड्स, ये जो PSU है ये सर्कल तरफ से ये आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देगा। कंपेयरिंग टू वो जो 400-500 की पावर सप्लाई आता है उनसे तो ज़्यादा परफॉर्मेंस आपको अच्छा देगा। अब हम बात करते हैं SSD के बारे में। तो हमने इसमें लिया है किंगस्टन की 120 GB की SSD, जो हमें पड़ी है 2,000 रुपीज़ की। तो आप इसे जाकर अमेजोन पे बाय कर सकते हैं। लिंक्स सभी डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। अगर आपको ये पीसी बिल्ड अच्छा लगा हो तो सारे पार्ट्स आप खरीद के खुद असेंबल कर सकते हैं। खुद असेंबल करने से आपका जो पैसा है असेंबलिंग का वो भी बच जाएगा और आपको एक